हेलो एवरीवन, वेलकम टू विशाल के ब्लॉग। आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अभी हमने अपनी वैगन कार की सर्विस कराई थी। उसके कुछ टाइम बाद एसी के ब्लोअर में वाइब्रेशन नॉइज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। मैं आपको दिखाता हूँ। देखो दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन नॉइज़ आ रहा है। पहले तो कभी नहीं था, पहले तो ये वाइब्रेशन नॉइज़ नहीं था, लेकिन अब सर्विस के बाद ये वाइब्रेशन नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा, एसी कितना ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है। इसका फ़ैन ब्लोअर बिल्कुल वाइब्रेशन नॉइज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है, गुन कर रहा है। तो अब करते हैं इसको ठीक। तो हम अब ब्लोअर चेक करते हैं कि ये कहाँ से ओपन होता है, और फिर इसको ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों, ये अपनी कार का वैगन आर का ग्लव बॉक्स है। इसको हमें निकालना पड़ेगा, और इसके पीछे ही ब्लोअर लगा नीचे की साइड में। अगर मैं आपको दिखाऊँ तो 1 मिनट दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए, नीचे की साइड में ये जो लगा हुआ है, ये एसी का ब्लोअर लगा हुआ है। इसमें से आवाज़ आ रही है, तो इसको ही हमें ओपन करके देखना है। इसको कैसे ओपन करेंगे, मैं एक बार आपको ग्लव बॉक्स हटा के दिखा दूं कि कैसे ये इसको ओपन करेंगे। पहले ग्लव बॉक्स ओपन करते हैं। इसको यहाँ से ऐसे करके इसको फिर पीछे से और खींचेंगे, ये निकल जाएगा, बाहर आ जाएगा। ठीक है, और मैं आपको दिखा दूँ। दोस्तों, यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे हैं, ये एसी फ़िल्टर का है। इसके अंदर एसी फ़िल्टर होता है, और अपना फ़ैन ब्लोअर ये है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये अपना है फ़ैन ब्लोअर। तो हमको इसे ही निकालना है। इसी के अंदर कोई दिक्कत है, इसी के अंदर कुछ फंस चुका है, तो हमें वो ही निकालना है। तो इसको खोलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें 3 पेज होंगे। एक तो इधर की साइड होगा, एक इधर की साइड होगा, एक इसके पीछे की साइड है। वो 3 पेज ओपन करते ही ये बाहर आ जाएगा। एक बार मैं आपको पेज दिखा देता हूँ कि कौन कौन से पेज ओपन करने हैं। दोस्तों, ये एसी के फ़ैन ब्लोअर के नीचे का है। देखो दोस्तों, एक पेज तो ये वाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला, इसको ओपन करना है। एक पेज इधर है, ये वाला, इसको ओपन करना है। एक इसके पीछे की साइड है। ठीक है, आप देख लेना, मैं बार दिखा देता हूँ अगर कैमरे में कुछ जस्टिस हो पाता है। एक इसके पीछे की साइड है, वो पे 3 पेज हैं इनमें एक साइज़ के, वो ओपन करने हैं। चलो करते हैं इसको ओपन, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। दोस्तों, अब हमने ब्लोअर ओपन कर लिया है, कपड़ा भी हटा दिया। अब इसको निकालते हैं। देखो दोस्तों, इसमें ये क्या निकला है, ये साउंड कर रहा था इसमें। ये आटे की गोलियां हैं, शायद चूहे लेके आ गए इसके अंदर। ये इसका फ़ैन है। और तो कुछ काम नहीं, और मंदिर दिखा दूँ एक बार आपको। दोस्तों, अब एसी ब्लोअर का फिटमेंट करते हैं। दोस्तों, अब ग्लव बॉक्स लगाते हैं। ग्लव बॉक्स सेट हो चुका है। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा, एसी ब्लोअर के अंदर कुछ आटे की गोली टाइप सी थी, कुछ पत्थर टाइप सा था, तो वो उसके अंदर निकला था। और वही जब फ़ैन ब्लोअर करता था, तो एसी का फ़ैन ब्लोअर करता था, तो तभी वो गुनगुन की आवाज़ और वाइब्रेशन की नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती थी। तो इसी कारण तो वो प्रॉब्लम अब सॉर्ट आउट हो गई है। मैं आपको दिखाता हूँ कि अब एसी की आवाज़ कैसी आ रही है, कि अब एसी में नॉइज़ है या नहीं है। अभी आप देखना दोस्तों। अभी अब कोई भी दोस्तों, अब कोई भी वाइब्रेशन नॉइज़ नहीं है जो बहुत ज़्यादा आ रही थी। अब बिल्कुल जो नॉर्मल एयर की नॉइज़ होती है, केवल वही आ रही है। अब कोई वाइब्रेशन नॉइज़ नहीं है। तो कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों, चलते हैं, बाय।